Hello everyone. This video is a sample recording from our live streaming classes for GATE and UGC NET. If you want to enroll for the live classes for GATE or UGC NET, please call us on the numbers that is given in this video, or you can also visit our website, which is www.digimentor.com. These live streaming classes are complete comprehensive courses, which is having full thorough coverage of all the previous year question papers as well as the course content for the exam preparation. All the best. Please enjoy the video. Next is highest response ratio. Highest response ratio. Next, that's called HRRN. देखिए हाईएस्ट रिस्पांस रेशियो का मीनिंग क्या है. आपका यहां पे क्राइटेरिया हम फॉलो करेंगे, दैट क्राइटेरिया इज रिस्पांस रेशियो. यहां पे जो क्राइटेरिया फॉलो किया जाएगा दैट इज रिस्पांस रेशियो. अब रिस्पांस रेशियो हम फाइंड आउट कैसे करें, इसके लिए हमारे पास फॉर्मूला है. रिस्पांस रेशियो इज इक्वल टू वेटिंग टाइम प्लस सर्विस टाइम बाय सर्विस टाइम. W2 is your waiting time, service time by service time. WT is waiting time. For waiting time we have formula, that is turnaround time minus bus time. Turnaround time minus bus time. And next is service time. You call it service time or find out ho jayega. Service time or you call it burst time. Burst time. Okay. To aapko ye terminologies follow karne hain. Dekhi. Ab hamare paas response ratio bhi hai. Hamare paas criteria bhi hai. Ye kis mode mein execute hoga? Ye kis mode mein execute hoga? मोड है यहां पे नॉन प्रिम्प्टिव मोड. और हाईएस्ट रिस्पांस रेशियो हम क्यों यूज करेंगे, इसका एक बहुत अच्छा कारण है हमारे पास. हमारे पास प्रॉब्लम क्या थी, एफसीएफएस और एसजेएफ जो दो शेड्यूलिंग एल्गोरिथम थे उनमें क्या-क्या प्रॉब्लम थी. आपके एफसीएफएस में कन्वॉय इफेक्ट होता था, एसजेएफ में क्या होता था, शॉर्टेस्ट जॉब को पहले करते थे तो लॉन्गेस्ट जॉब को वेट करना पड़ता था, दोनों में वेटिंग टाइम बहुत ज्यादा था. तो इसके लिए हमने टाइम निकाला, हमने कांसेप्ट क्या निकाला कि दोनों में से जिसका रिस्पांस रेशियो ज्यादा होगा, उस जॉब को हम शेड्यूल करेंगे सीपीयू के लिए और फिर चेक करेंगे कि हमारा वेटिंग टाइम और टर्न अराउंड टाइम पे क्या इफेक्ट होता है. चलिए क्वेश्चन करेंगे फिर देखेंगे और फिर आप चेक करना कि हमारा वेटिंग टाइम किस कम आता है या ज्यादा आता है एज कंपेयर टू फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व एंड एसजेएफ. ओके. एचआरआरएन शेड्यूलिंग, यहां पे शेड्यूल किया जाएगा आपकी उस जॉब को जिसका रिस्पांस रेशियो हाई होगा. शेड्यूल select the process which has the highest response ratio, schedule the process which have the highest response ratio, next to CPU. चलिए देखते हैं एक क्वेश्चन और फिर फाइंड आउट करेंगे कि आपको हाईएस्ट रिस्पांस रेशियो में टर्न अराउंड टाइम ज्यादा मिलता है या कम मिलता है, एवरेज वेटिंग टाइम हमें ज्यादा मिलेगा या कम मिलेगा. चलिए क्वेश्चन है हमारे पास, दिस इज प्रोसेस नंबर, अराइवल टाइम एंड बस टाइम. थोड़ा लंबा क्वेश्चन लेते हैं ताकि आपको इजी रहे समझ आने में. P2, P3, P4, P5 एंड P6, छह प्रोसेस हम यहां पे लेते हैं. अराइवल टाइम इज 0 यूनिट्स, 0 यूनिट,
2 units, 4 unit, 6 unit and 8 units. Chaliye kya bada ho gaya, 6 units. Bus time is 3 units, 6 unit, 4 unit, 5 units and 2 units. 4 units, 5 unit and 2 unit. Same as it is, maintain your Gantt chart and maintain the ready queue. Maintain the Gantt chart and maintain the ready queue. Arrival time equal to 0. At 0 unit of time, process P1 in the ready queue. Only process P1 in the ready queue. Process P1 will execute for 3 units of time. Process P1 will execute for 3 units of time. During P3, P1 execution, at 2 units of time, process P2 in the ready queue. P2 in the ready queue. Only P2 in the ready queue, no one other. No one. Then P1 is completed. P1 is completed and only P2 in the ready queue, allocate the CPU to P2. Allocate the CPU to P2. P2 will execute for 6 units of time. P2 will execute for 6 units of time, up to 9. During P2 execution at 4 units of time, P3 in the ready queue. P3 in ready queue and at 6 units of time, P4 in the ready queue. And 8 units of time, P5 in the ready queue. Now P2 is completed. P2 is completed. We have 3, 4 and 5. 3 processes in the ready queue and our criteria is response ratio. Now find out the response ratio. Here we have P3, P4 and P5, 3 processes. Now follow the response ratio. Find response ratio for process number 3. Waiting time plus bus time by bus time. Waiting time of P3 is P3 now scheduling it at 9. Now at 9 and P3 arrive at 4. 9 minus 4 and P3 need 4 unit of time. 4 by 4. By 4. Okay. It is doing that. Okay. Now find out for 4. Response ratio 4. 4. Now scheduling at 9 and it is arrive at 6 unit and its bus time is 5 unit by 5. Now response ratio 5. 5 till 9 minus it need arrive at 8 o'clock 8 unit and need 2 unit of bus time. Find out response ratio of R, P3, P4 and P5. Now 5 plus 4 is 9, 9 by 4. 5 plus 4 is 9, 9 by 4. Something is 2.33. Now 9 minus 6 is 3. 3 plus 5 is 8. 8 by 5. 8 by 5. Nearly 1.6. 1 plus 2. 3. 3 by 2. It is 1.5. So P3, P4 and P5, which one have highest response ratio? Which one have highest ratio? P3 have highest response ratio as compared to P4 and P5. CPU allocated to P3. CPU allocated to P3 and P3 will execute for 4 unit of time up to 13 and P3 is complete. Now we have P4 and P5, two jobs in the ready queue. Here P4 and P5, sorry, P4 and P5, two jobs in the ready queue. Now again find out the response ratio. Response ratio for 4. 4. Now time is 13 and it is arrived at 6. Arrive at 6. 6. 13 minus 6 plus 5 is the bus time. Now response ratio for 5. Response ratio for 5. 13 minus 8 plus 2 by 2. By 2. Hanji. 13 minus 6, 7, 5 plus 12. 12 by 5. 12 by 5. 2.4. 13 minus 8, 5 plus 2, 7. 7 by 2. Nearly 3.
3.5. Which one have the highest response ratio? Which one have highest response ratio? P5 have highest response ratio. That is 3.5 as compared to P4. As compared to P4. Now CPU allocated to P4. P5 have highest response ratio. CPU allocated to P5 for 2 units of time. And P4 is complete. Only P5 in only P4 in the ready queue. Okay. Only P4 in the ready queue. Now CPU allocated to P4 and it will execute for 5 units of time and complete it. 5 units of time and complete it. Now check the completion time. Find out turnaround time. Turnaround time and waiting time. Waiting time. Now completion time of P1 is 3 units. Completion time of P2 9, P3 13, P4 15 and P5 20. Find out turnaround time. Completion time minus arrival time. 3 minus 0, 3. 9 minus 2, 7. 13 minus 4, 9. 15 minus 6, 9. 20 minus 8, 12. Now waiting time. Turnaround time minus bus time. 3 minus 3, 0. 7 minus 6, 1. 9 minus 4, 5. 9 minus 5, 4. 12 minus 2, 10. Now find the average turnaround time. Please find the average turnaround time. Okay, find out average turnaround time. 3 plus 7, 10. 10 plus 9, 19. 19 plus 14. 33 plus 7, 40. 40 by 5, it is 8. Now average waiting time. Average waiting time. 1 plus 5, 6. 6 plus 9, 15. 15 plus 5. 15 plus 5, 20. 20 by 5 is 4. ओके okay. आप चेक कर सकते हो यहां पे हमारा टर्न अराउंड टाइम कितना आया 8. सेम क्वेश्चन को फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व से सॉल्व कीजिएगा और शॉर्टेस्ट जो फर्स्ट से कीजिएगा आपको मिलेगा कि आपकी HRRN का जो वेटिंग टाइम आया है वो बहुत ही कम होगा एज कंपेयर टू फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व एंड शॉर्टेस्ट जो फर्स्ट. फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व में आप जाएंगे तो सबसे पहले सेम डिवीजन में सेम टाइम पे आपकी अक्कर होंगी प्रोसेसेस. सबसे पहले P1 फिर P2 फिर P3 फिर P4 एंड फिर P5 अक्कर होंगी. आपका P1 का कंप्लीशन टाइम रहेगा 3, P2 का रहेगा 9, P3 का 13, P4 का 20 एंड P4 का 18 हो जाएगा. मैं यहां पे शॉर्ट में लिख देता हूं, आप फाइंड आउट कर लेना वेटिंग टाइम. जब आप इसी क्वेश्चन को फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व से सॉल्व करेंगे फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व से तो आपका आंसर आएगा 3, 9, 13, 18 एंड 20. ओके 18 एंड 20. वेटिंग टाइम क्या रहेगा आपका? वेटिंग टाइम रहेगा आपका, टर्न अराउंड टाइम आपका आएगा 3, 7, 9, 18 minus 6, 12, 20 minus 2, 18. एंड वेटिंग टाइम रहेगा आपका, देखिए आप फाइंड आउट करेंगे फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व से. फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व में आप फाइंड आउट कीजिए एवरेज टर्न अराउंड टाइम. आपका रिस्पॉन्स क्या आएगा चेक कीजिए. आपका वेट टर्न अराउंड टाइम आएगा 49/5. दैट इज नियरली इक्वल टू 9.8. फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व में आप इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे तो आपका एवरेज टर्न अराउंड टाइम आएगा 9.8.
एंड HRRN में आपका आंसर आ रहा है कितना 8 मींस HRRN हाईएस्ट रिस्पांस रेशियो नेक्स्ट CPU शेड्यूलिंग एल्गोरिथम मिनिमाइज द टर्न अराउंड टाइम हाईएस्ट रिस्पांस रेशियो CPU शेड्यूलिंग एल्गोरिथम मिनिमाइज द टर्न अराउंड टाइम ओके एनी डाउट एनीवन हैव एनी डाउट ओके साक्षी व्हेन देयर आर मोर देन टू प्रोसेसेस देन ओनली वी चेक रिस्पांस रेशियो नो साक्षी आपका आपने जो पूछा है ये ऐसा नहीं है आप चेक कीजिए हमारे पास 3 प्रोसेसेस थी आपके रेडी क्यू में जब आपकी प्रोसेसेस होंगी 2 या 2 से ज़्यादा रेडी क्यू में यदि 2 या 2 से ज़्यादा प्रोसेस हैं तब आपको रिस्पांस रेशियो चेक करना पड़ेगा 2 के लिए भी आपको चेक करना पड़ेगा नॉट मोर देन टू फॉर 2 ऑल्सो यू नीड टू चेक योर रिस्पांस रेशियो अगर आप चेक करें तो हमने यहाँ पे P4 और P5 दो ही प्रोसेस थी हमारे पास तब भी हमने रिस्पांस रेशियो फाइंड आउट किया है ओके तब भी हमने रिस्पांस रेशियो फाइंड आउट किया है जब हमारे पास एक ही प्रोसेस रेडी क्यू में है और आपका CPU फ्री है जब ओनली 1 प्रोसेस इन द रेडी क्यू और आपका CPU फ्री है तो हम उसको डायरेक्टली CPU एलोकेट कर देते हैं जैसे आप यहाँ पे चेक कर सकते हो P1 एंड P2 जब आपका P1 3 पे कंप्लीट हुआ तब ओनली P2 आपका रेडी क्यू में था एक ही प्रोसेस थी रेडी क्यू में हमने उसको डायरेक्टली CPU एलोकेट कर दिया था साक्षी ड्यूरिंग जीरो यूनिट ऑफ टाइम ओनली P1 इन द रेडी क्यू और आपके रेडी क्यू से ही हम प्रोसेसेस को CPU एलोकेट करते हैं रनिंग के लिए और रेडी क्यू में आपके पास ओनली 1 है कोई उसका कंपिटिटर ही नहीं है हमारे पास रेडी क्यू में तो हम डायरेक्टली P1 को CPU एलोकेट कर रहे थे लेकिन P1 के एग्जीक्यूशन के दौरान P2 अराइव हुआ और हमने यहाँ पे मोड यूज किया है नॉन प्रिम्प्टिव मोड HRRN विल वर्क इन नॉन प्रिम्प्टिव मोड ठीक है तो P1 के कंप्लीशन होने के बाद 3 यूनिट ऑफ टाइम पे हमारे पास ओनली P2 रेडी क्यू में था नो कंपिटिटर ऑफ P2 देन CPU डायरेक्टली एलोकेटेड टू P2 बट जब 9 यूनिट ऑफ टाइम पे P3 कंप्लीट होता है उस टाइम पे हमारे पास P3 P4 एंड P5 3 प्रोसेस रेडी क्यू में थे कंपिटिटर थे हमारे पास CPU एलोकेशन के लिए तो इसलिए हमने फाइंड आउट किया आपका P3 P4 एंड P5 का रिस्पांस रेशियो और P3 का रिस्पांस रेशियो सबसे ज्यादा था तो हमने P3 को CPU एलोकेट किया P13 पे जब P3 ने अपना एग्जीक्यूशन कंप्लीट किया और टर्मिनेट किया तो उस टाइम हमारे पास रेडी क्यू में P4 एंड P5 दो प्रोसेस थी दो कंपिटिटर थे तो CPU किसको एलोकेट करें उसके लिए हमने फाइंड आउट किया आपका रिस्पांस रेशियो और जिसका रिस्पांस रेशियो सबसे ज्यादा था उसको हमने CPU एलोकेट किया ओके एनीवन हैव एनी अदर डाउट क्या किसी को कोई और डाउट है तो प्लीज बताइए एक क्वेश्चन हम और करते हैं रिलेटेड टू HRRN आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे वन मोर क्वेश्चन वी हैव प्रोसेस नंबर अराइवल टाइम एंड बस टाइम P1, P2, P3, P4 and P5 We have 5 processes. Arrival time is 1, 4, 5, 6 and 7. And bus time is 1 unit, 2 unit, 6 unit, 2 unit and 4 unit. Okay, first of all, aap try kijiye kuch time ke liye. Aap log try kijiye isko. Fir check karenge aapka answer kya aayega. HRRN से चेक कीजिए इसको हाँ जी चेक किया आप लोगों ने चलिए चेक करते हैं गैंट चार्ट एंड मेंटेन करेंगे रेडी क्यू को गैंट चार्ट स्टार्ट विथ 0 चेक एट टाइम इक्वल टू 0 चेक एट टाइम इक्वल टू 0 टाइम इक्वल टू 0 नो प्रोसेस इन द रेडी क्यू कोई प्रोसेस हमारे पास रेडी क्यू में नहीं है नेक्स्ट फॉर 1 यूनिट ऑफ टाइम CPU is idle.
एट वन यूनिट पी वन इज इन द रेडी क्यू, वन यूनिट पे आपका पी वन रेडी क्यू में अराइव होता है. सीपीयू अलोकेटेड टू पी वन, सीपीयू अलोकेटेड टू पी वन फॉर वन यूनिट ऑफ टाइम. पी वन इज कंप्लीट, पी वन इज कंप्लीट. अप टू पी वन कंप्लीशन नो वन इन द रेडी क्यू, अप टू पी वन कंप्लीशन नो वन इन द रेडी क्यू. पी वन जब कंप्लीट हुआ है तब तक भी आपका कोई भी प्रोसेस रेडी क्यू में नहीं है, तो सीपीयू आपका फिर से आइडल हो जाएगा. अप टू थ्री यूनिट ऑल्सो, अप टू थ्री ऑल्सो नो वन इन द रेडी क्यू. बट एट फोर, अप टू फोर यूनिट सीपीयू इज आइडल. एट फोर आवर पी टू इज अराइव इन द रेडी क्यू, पी टू इज अराइव इन द रेडी क्यू एंड ओनली पी टू इन द रेडी क्यू, नो कंपिटिटर ऑफ पी टू, देन सीपीयू डायरेक्टली अलोकेटेड टू पी टू. सीपीयू अलोकेटेड टू पी टू फॉर टू यूनिट्स ऑफ टाइम. ड्यूरिंग पी टू एग्जीक्यूशन एट फाइव यूनिट्स पी थ्री इज इन द रेडी क्यू, पी थ्री इन द रेडी क्यू एंड एट सिक्स यूनिट पी फोर इन द रेडी क्यू, पी फोर इन द रेडी क्यू एंड पी टू कंप्लीट हियर, पी टू कंप्लीटेड हियर. वी हैव टू प्रोसेसेस नाउ. एट सिक्स यूनिट वी हैव पी थ्री एंड पी फोर, टू कंपिटिटर. तो हम किसको सीपीयू लोकेट करें, इसके लिए फाइंड आउट कीजिए रिस्पॉन्स रेशियो ऑफ प्रोसेस थ्री एंड रिस्पॉन्स रेशियो फॉर प्रोसेस फोर. थ्री के लिए फाइंड आउट कीजिए नाउ एट सिक्स एंड इट अराइव एट फाइव ओ क्लॉक, सॉरी फाइव यूनिट एंड इट्स बस्ट टाइम इज ऑल्सो सिक्स. फॉर पी फोर सिक्स माइनस इट इज अराइव एट सिक्स एंड इट नीड बस्ट टाइम टू यूनिट्स, टू बाई टू. हाँ जी, कैलकुलेट कीजिए. सेवन बाय सिक्स नियरली 1.1 एंड हियर इज 1. पी थ्री हैव हाइएस्ट बस टाइम एज कंपेयर टू पी फोर. नाउ सीपीयू अलोकेटेड टू पी थ्री, सीपीयू अलोकेटेड टू पी थ्री. पी थ्री विल एग्जीक्यूट फॉर 6 यूनिट ऑफ टाइम अप टू 12. ड्यूरिंग पी थ्री एग्जीक्यूशन एट 7 यूनिट पी फाइव इन द रेडी क्यू, पी फाइव इन द रेडी क्यू एंड एट 12 यूनिट पी थ्री इज कंप्लीट, पी थ्री इज कंप्लीट. नाउ ड्यूरिंग आफ्टर पी थ्री कंप्लीशन वी हैव पी फोर एंड पी फाइव, पी फोर एंड पी फाइव टू प्रोसेसेस आर इन द रेडी क्यू, टू प्रोसेस आर इन द रेडी क्यू. नाउ फाइंड आउट रिस्पॉन्स रेशियो फॉर फोर एंड रिस्पॉन्स रेशियो फॉर प्रोसेस नंबर फाइव. नाउ 12 माइनस 6 प्लस 2 बाय 2, 12 माइनस 7, 12 माइनस 7 प्लस 4 बाय 4, बाय 4, 6 प्लस 2, 8, 8 बाय 2 इज 4, 5 प्लस 4, 9, 9 बाय 4, 4.25, which one have highest response ratio? Sorry, 2.25. Which one have highest response ratio? 4 have highest response ratio as compared to 5. Then CPU allocated to P4. Now CPU allocated to P4. Abhi P4 ko CPU allocate kiya humne. P4 execute for 2 units. Up to 14, P4 is completed. Only P5 in the ready queue, no competitor. Directly P5 ko allocate kar denge CPU and it will execute for 4 units. And P5 also completed. All the processes are completed. All the processes are completed. Now completion time. Completion time. Turnaround time. Waiting time. Completion time, turnaround time and waiting time. Completion time is P1 completion time is 2. P2 completion time is 6. P3 completion time is 12. P4 is 14. And P5 is 18. Now turnaround time. Completion time minus arrival time. 1. 6 minus 4. 2. 12 minus 5. 7. 14 minus 6. 8. 18 minus 7, 11.
फाइंड आउट वेटिंग टाइम, फाइंड आउट वेटिंग टाइम, वेटिंग टाइम, टर्न अराउंड टाइम माइनस बस टाइम, 1 माइनस 1 जीरो, 2 माइनस 2 इज ऑल्सो जीरो, 7 माइनस 6 1, 8 माइनस 2 6, 11 माइनस 4 7, ओके, फाइंड आउट एवरेज, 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 एवरेज टर्न अराउंड टाइम, एवरेज टर्न अराउंड टाइम फाइंड आउट कीजिए, 1 प्लस 2 3, 3 प्लस 7 10, 10 एंड 8 18, 18 एंड 11 29 बाय 5, 5.8, 5.8, फाइंड आउट एवरेज वेटिंग टाइम, एवरेज वेटिंग टाइम, 7 प्लस 7 14, 14 बाय 5, 14 बाय 5 नियरली इक्वल टू 2.8, ओके ओके, नियरली इक्वल टू 2.8, ओके ओके, एंड हाउ मच इज द सीपीयू यूटिलाइजेशन, सीपीयू यूटिलाइजेशन, सीपीयू यूटिलाइजेशन, ओके, हियर फॉर 1 यूनिट ऑफ टाइम सीपीयू आइडल, हियर 2 यूनिट्स ऑफ टाइम सीपीयू इज आइडल, दैट इज 18 माइनस 3 बाय 18 इंटू 100, 15 बाय 18 इंटू 100, यू कैन कैंसिल इट, 5 बाय 6, 5 बाय 6 नियरली इक्वल टू 6.8, एट पॉइंट थ्री थ्री परसेंट, और यू कैन राइट इट 83%, 83%, 83%, मोर देन 83, नियरली नियरली इक्वल टू 83.3334, ओके, चलिए इस क्वेश्चन में आप मुझे बताइए कि कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग कितने होंगे, नंबर ऑफ कॉन्टेक्स्ट स्विचेस, नंबर ऑफ कॉन्टेक्स्ट स्विचेस, हाँ जी, हाउ मेनी कॉन्टेक्स्ट स्विचेस अकर हियर, फाइंड आउट कीजिए यहां पे कॉन्टेक्स्ट स्विचेस कितने होंगे आपके, ओके हाँ जी, एनीवन एल्स, यस यस अमित कुमार, 3, एनीवन अदर, यस 3, ओके साक्षी सेज 4, अदर पर्सन्स प्लीज, ओके चलिए चेक करते हैं कैसे होंगे, एट 0 नो प्रोसेसर आइडल, सीपीयू इज आइडल, एट 1 P1 is arrived, no one is before P1, so no context switches. At 2, only P1, it left the CPU, and after P2, no one in the ready queue, then CPU is again idle. CPU is again idle. At 4, P2 arrived, before P2, CPU is idle, no status to store again. At 6, P3 arrived, P2 left the CPU. Means here is a context switch. Here, a context switch. यहाँ पे आपका context switch occur हो रहा है. Next, after P3, here is also a context switch. At P4, at 14, here is also a context switching. Here is also a context switch. तो कितने कॉन्टेक्स्ट स्विच हो रहे हैं आपके यहां पे, 3 कॉन्टेक्स्ट स्विच हो रहे हैं अकॉर्डिंग टू प्रोसेसेस के कारण, ठीक है, प्रोसेस के कारण आपके 3 हो रहे हैं. अगर आप वैसे चेक करेंगे कि टोटल कितने होंगे, जब हमारा सीपीयू आइडल हो रहा था उस टाइम पे भी हमने क्या किया था, P1 प्रोसेस का जो स्टेटस था उसको तो उसके पीसीबी में अपडेट किया, यहां पे भी हमने पीसीबी में अपडेट किया था, ठीक है, यहां पे भी आपका एक कॉन्टेक्स्ट स्विच हो रहा है लेकिन वो प्रोसेस के बीच में नहीं हो रहा है, उस टाइम पे सीपीयू आइडल हो जाता है, ठीक है,
उस टाइम पे आपका सीपीयू आइडल होने जा रहा है तो उसको हम काउंट नहीं करेंगे. ओके, नाउ क्लियर टू एवरीवन? एनी डाउट रिलेटेड टू हाईएस्ट रिस्पांस रेशियो? नेक्स्ट, आवर नेक्स्ट एल्गोरिथम इज मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग. मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग, देखिए नाम से पता चल रहा होगा आपको, मल्टी लेवल्स, मल्टी लेवल्स. अब ये मल्टी लेवल्स कौन से लेवल होंगे जिनको हम मल्टीपल यूज करेंगे? मल्टीपल कौन से लेवल हैं? वो रेड जॉब क्यू होंगे मल्टीपल्स, या रेडी क्यू मल्टीपल्स होंगे, या फिर आपके वेटिंग वाले जो क्यू हैं वो मल्टीपल्स होंगे. यहां पे हम आपके मल्टीपल रेडी क्यूज को यूज करेंगे. हमारे पास मल्टीपल रेडी क्यूज होंगे, मल्टीपल रेडी क्यूज होंगे. क्या हो गया? चलिए, दिस इज रेडी क्यू वन, दिस इज रेडी क्यू टू, रेडी क्यू थ्री, रेडी क्यू फोर. प्रोसेसेस आर अराइव इन दिस रेडी क्यूज. We have multiple numbers of ready queues, and in these ready queues we also decide priorities. Here highest priority jobs, you can say highest priority processes, and here the lowest priority processes. Lowest priority process, हमने आपके ready queues को भी priorities provide की हैं. सबसे highest priority and सबसे लोएस्ट प्रायोरिटी. अब हाईएस्ट प्रायोरिटी जो प्रोसेसेस हैं जिनकी प्रायोरिटी सबसे ज्यादा है उनको हम रखेंगे रेडी क्यू में, जिनकी प्रायोरिटी उससे थोड़ा कम है उनको रेडी क्यू टू में, नेक्स्ट लोएस्ट प्रायोरिटी प्रोसेस इन द रेडी क्यू थ्री, एंड सबसे लोएस्ट जो प्रायोरिटी होगी उसको हम रखेंगे रेडी क्यू फोर में. अब इन प्रोसेसेस को हम कैसे डिसाइड करें कि हमारी कौन सी प्रोसेस है जिसकी प्रायोरिटी सबसे कम है या कौन सी प्रोसेस है जिसकी प्रायोरिटी सबसे ज्यादा है? अगर आप चेक करेंगे तो सबसे ज्यादा प्रायोरिटी हम किसको प्रोवाइड करते हैं? सिस्टम की जो प्रोसेसेस होती हैं उनको प्रोवाइड की जाती है सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी. तो यहां पे होंगी आपकी सिस्टम प्रोसेसेस, सिस्टम की प्रोसेस. नेक्स्ट, उसके बाद कौन सी प्रोसेस होंगी आपकी? अगर आप चेक करेंगे तो उसके बाद हम काउंट करते हैं इंटरेक्टिव प्रोसेसेस को, जो प्रोसेस ज्यादा इंटरेक्टिव है बट देयर प्रायोरिटी इज लेस एज कंपेयर टू सिस्टम प्रोसेसेस. इंटरेक्टिव प्रोसेसेस, इंटरेक्टिव प्रोसेस मतलब हमारी वो प्रोसेस जो फोरग्राउंड में चलती रहती हैं, जो चलती रहती हैं, ठीक है. उसके बाद वो प्रोसेसेस जो बैकग्राउंड में चल रही है, वो प्रोसेसेस आपकी जो इंटरेक्टिव के बाद फोरग्राउंड प्रोसेसेस को हम यूज करेंगे. इंटरेक्टिव के बाद आएंगी हमारी फोरग्राउंड प्रोसेस. इंटरेक्टिव के बाद हम काउंट करेंगे यहां पे आपकी ये दोनों सेम होती हैं, दोनों ही सेम होते हैं, लेकिन उसमें भी हमारे कुछ डिफरेंशिएट कर देते हैं हम उनको. इंटरेक्टिव एंड फोरग्राउंड दोनों सेम होते हैं, उनको इंटरेक्टिव को भी हम फोरग्राउंड काउंट करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे पैरामीटर्स होते हैं जिनके बेस पे हम इनको डिफरेंशिएट कर देते हैं. तो डिफरेंशिएट करने के बाद भी हम इनको काउंट करते हैं. जो सबसे ज्यादा इंटरेक्टिव है उनको हाईएस्ट प्रायोरिटी रेडी क्यू में रखते हैं, और फिर जो लोवेस्ट प्रायोरिटी फोरग्राउंड प्रोसेसेस हैं उनको रेडी क्यू थ्री में यूज करेंगे. फिर इसके बाद प्रायोरिटी आती है आपकी बैकग्राउंड प्रोसेसेस की, जो प्रोसेस आपकी बैकग्राउंड में रन करती रहती हैं. फिर अनदर कोई प्रोसेस है तो उसके लिए हम एक और रेडी क्यू मेंटेन कर देंगे जिसके अंदर सबसे लोवेस्ट प्रायोरिटी प्रोसेसेस को रखा जाएगा. एक और रेडी क्यू हम मेंटेन करेंगे अगर कोई प्रोसेस है हमारी जिसका रेडी क्यू, जिसका प्रायोरिटी सबसे कम होगा, उसको हम रखेंगे हमारे लास्ट रेडी क्यू में. अब बात आती है कि ये मल्टीपल रेडी क्यूज हमने यूज किए, इनका फायदा क्या होगा? इनका फायदा ये होगा जो प्रोसेस हाईएस्ट प्रायोरिटी की है उसको पहले एग्जीक्यूट होने का चांस ऑटोमेटिकली मिल जाएगा. मींस प्रिम्प्शन है हमारा, वो ज्यादा अकर्स नहीं होंगे.
जैसे हम प्रायोरिटी क्यू में चेक करते थे कि यदि एक लोअर प्रायोरिटी प्रोसेस रन कर रही है तो उसको उसको उससे भी हाईएस्ट प्रायोरिटी प्रोसेस कोई है तो वो प्रिम्प्टिव कर देती थी, वो उसको प्रिम्प्शन कर देती थी, जिसके कारण हमारी लोअर प्रायोरिटी प्रोसेसेस को ज़्यादा वेट करना पड़ता था और वो बहुत ज़्यादा कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग अक्कर होते थे जिसके कारण हमारा ओवरहेड हो जाता था। लेकिन यहाँ पे यदि सभी हाई प्रायोरिटी प्रोसेसेस हैं वो सबसे पहले एग्जीक्यूट हो जाएंगी तो यहाँ पे सबसे फेयर शेड्यूलिंग क्या होगी कि हाईएस्ट को प्रिम्प्शन नहीं करना पड़ेगा लोवेस्ट के साथ, उसको पहले चांस मिलेगा। फिर जब हाईएस्ट प्रायोरिटी रेडी क्यू कंप्लीट हो जाएगा, रेडी क्यू वन की सभी प्रोसेसेस एग्जीक्यूट हो जाएंगी, फिर चांस मिलेगा उससे लोवेस्ट प्रायोरिटी वाले रेडी क्यू की प्रोसेसेस को। फिर आपकी रेडी क्यू टू की प्रोसेसेस हैं वो सभी एग्जीक्यूट होंगी और उसके बाद रेडी क्यू थ्री प्रोसेस एंड देन रेडी क्यू फोर प्रोसेस एंड देन लास्ट में सबसे लास्ट में किसको मौका मिलेगा जिसकी प्रायोरिटी सबसे लो है। तो यहाँ पे हमारी सबसे मेन प्रॉब्लम जो हम अब तक डिस्कस करते आ रहे हैं स्टारवेशन, स्टारवेशन तो फिर भी अक्कर हुआ। अक्कर कैसे हुआ कि ये जो प्रोसेस है इसको तो वेट करता ही रहना पड़ा, जब तक आपके अपर रेडी क्यू प्रोसेसेस हैं वो एग्जीक्यूट नहीं हो जाएंगे तब तक तो इसको वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे सबसे बड़ी ड्रॉबैक है हमारी, दैट इज स्टारवेशन। इसका ड्रॉबैक क्या रहा, इसका ड्रॉबैक रहा सेम एज इट इज, दैट इज स्टारवेशन। स्टारवेशन लॉन्गेस्ट वेटिंग बाय द लो प्रायोरिटी प्रोसेस, लॉन्गेस्ट वेटिंग बाय द लो प्रायोरिटी प्रोसेस। और इसके साथ ही हम जो रेडी क्यूज हैं उनमें शेड्यूलिंग एल्गोरिथम भी डिफरेंट डिफरेंट रख सकते हैं। इसके साथ ही हमारे जो रेडी क्यूज हैं इनकी सीपीयू शेड्यूलिंग जो एल्गोरिथम्स हैं वो भी डिफरेंट हो सकती हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे प्रायोरिटी रख दें, यहाँ पे शॉर्टेस्ट रिमेनिंग टाइम फर्स्ट, देन फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व और HRRN, देन शॉर्टेस्ट जो फर्स्ट एंड लास्ट में फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व। ठीक है, आपके डिफरेंट डिफरेंट शेड्यूलिंग एल्गोरिथम भी हो सकते हैं आपके प्रत्येक रेडी क्यू के लिए। अब जो स्टारवेशन प्रॉब्लम है इसको सोल्व करना पड़ेगा, मींस हमें क्या करना पड़ेगा, हमारी जो लोवेस्ट प्रायोरिटी प्रोसेस है उसको मौका देना पड़ेगा। तो इसके लिए हमारा सॉल्यूशन जो आया, दैट एल्गोरिथम इज कॉल्ड मल्टी लेवल फीडबैक क्यू शेड्यूलिंग। इसके लिए हमारा जो नेक्स्ट एल्गोरिथम था स्टारवेशन प्रॉब्लम्स को कुछ परसेंटेज रिमूव करने के लिए, स्ट्रोबैक को रिमूव करने के लिए, दैट इज कॉल्ड मल्टी लेवल फीडबैक क्यू शेड्यूलिंग। अब मल्टी लेवल फीडबैक क्यू शेड्यूलिंग में हमने ऐसा क्या किया कि जिसके कारण स्टारवेशन प्रॉब्लम है वो कुछ परसेंटेज कम हो गई। इसमें हमने क्या किया कि आपकी प्रोसेसेस थी उनको क्यूज के बिटवीन मूव करने का मौका दिया, क्यूज के बिटवीन मूव करने का मौका दिया। इट अलाउज ए प्रोसेस टू मूव इन बिटवीन द क्यूज, इट अलाउज ए प्रोसेस टू मूव बिटवीन द क्यूज, मूव बिटवीन द क्यूज, कि आपकी एक प्रोसेस है वो क्यूज के बीच में आपके मूव कर सकती है। जैसे हमने यहां पे रखा टाइम क्वांटम ट्यूब, मल्टी लेवल में हमने क्या कर दिया, जैसे हमने यहां पे रख दिया टाइम क्वांटम टू, यहां पे रखा टाइम क्वांटम फोर, यहां पे रखा टाइम क्वांटम एट, नेक्स्ट ऐसे हम टाइम क्वांटम के बेस पे डिवाइड कर देते हैं। यदि मल्टी लेवल फीडबैक टाइम क्वांटम के बेस पे यदि हम डिवाइड कर देते तो हमारी प्रोसेस होती, जिस यहाँ पे टाइम क्वांटम स्मॉल है सबसे पहले, तो स्मॉल जॉब्स थी वो सबसे पहले कंप्यूट हो जाएंगी। नेक्स्ट टाइम क्वांटम फोर जिस लार्ज प्रोसेस है उस वो रेडी क्यू टू में आ जाएगी। नेक्स्ट फिर आपकी उससे लार्ज प्रोसेस है वो रेडी क्यू थ्री में आएगी, उससे लार्ज जो प्रोसेस है वो रेडी क्यू फोर में आएगी। तो ऐसे हम डिफरेंट पैरामीटर्स के बेस पे आपके रेडी क्यूज को मेंटेन कर सकते हैं। ठीक है, और एक प्रोसेस है वो एक क्यू से दूसरे क्यू में मूव कर जाती है, जिसके कारण जो जिसका लॉन्गेस्ट वेटिंग टाइम ज़्यादा था इन द मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग उसको भी मौका मिल जाता है सीपीयू से इंटरेक्ट होने का, सीपीयू से इंटरेक्ट होने का बिफोर द वेटिंग ऑफ लार्ज टाइम, उसको ज़्यादा टाइम के कंपेरिजन में
कम वेट करना पड़ेगा किसके लिए, सीपीयू के लिए. ओके तो मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग के कारण हमारी स्टार्वेशन जो प्रॉब्लम है वो कुछ परसेंटेज तक सोल्व हो जाती है. और यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट एल्गोरिथम्स भी आप फॉलो कर सकते हो जिसके कारण हमारी स्टार्वेशन प्रॉब्लम है वो सोल्व हो सकती है. तो यहाँ पे क्या होगा, हमारा प्रोसेस क्यूज के बीच में मूव करेगी, देन आवर क्यूज आर ऑल्सो कनेक्टेड टू ईच अदर, आवर क्यूज और ऑल्सो इंटरेक्टेड टू ईच अदर. ओके तो आपकी प्रोसेसेस हैं वो क्यू में मूव करती रहेंगी. तो ये था आपका मल्टी लेवल फीडबैक क्यू शेड्यूलिंग, मल्टी लेवल फीडबैक क्यू शेड्यूलिंग. इसका एक न्यूमेरिकल करते हैं फिर आपको समझ आएगा कि कैसे प्रोसेसेस हैं वो मूव करती हैं और कैसे एक लोवेस्ट जो बस टाइम प्रोसेस है मींस जिसको ज़्यादा वेट करना था उसको भी कैसे मौका मिलेगा एक सीपीयू से इंटरेक्ट होने का. ठीक है देखते हैं एक क्वेश्चन.